अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आज बाहर बारिश हो रही है और आज मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को वीडियो बना के दिखाऊंगी। और आज इतना मज़े का मौसम हुआ है और मैं आज डिफेंस में बाहर ड्राइव के लिए निकली हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।